चल रहे थे चला इतना धर्रा पेट्रोल रहता है, मुझे पेट्रोल लगता है ना, पता नहीं पाएगा ना कि वही वाला है। हिंदी कह रहे हैं आपको अगर मिलेगा ना कि मतलब बदल के दिया है कि वैसे तो दिया है। HF डिलक्स कहीं गैरेज में ठीक किया था, इसमें इंजेक्टर खोल कर नया लगाया, फिर भी पिकअप सेल्फ नहीं हुआ। इसमें फुल पंप का दिक्कत है कि तेल बराबर नहीं, जितना निकलने का था उतना नहीं निकल रहा था। जो नया लगा है तो हमारे सेल्फ हो गया है। यही पुराना वाला फुल पंप है, ये पुराना वाला इंजेक्टर लगाएंगे, नया वाला फुल पंप लगा दिए हैं। आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आया हमारे वीडियो में सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और वीडियो में देखिए। और पिकअप नहीं पकड़ रहा तो उसमें पहले फुल पंप का हॉज पाइप खोल कर देख लीजिएगा। एक बोतल में चाय बन कर कितना तेल निकल रहा नहीं निकल रहा। देखिए कस्टमर बताते हैं। अभी सही रहा है। पिकअप अभी सही हो रहा है, ठीक है।